दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है बिकॉज आज हम दो होम्योपैथी के ऐसे मदर टिंचर्स को डिस्कस करेंगे। अगर आपको डिस्निया की दिक्कत आ रही हो, अस्थमा की दिक्कत आ रही हो, कफ की दिक्कत आ रही हो बिकॉज ऑफ पोल्यूशन। आपको पता है कि इजराइल ने ईरान की ऑयल रिफाइनरीज पे अटैक किया है, जिसकी वजह से काफ़ी कंट्रीज का जो AQI है वो सीवियरली हिट हुआ है, स्पेशली इन इंडिया। ऐसे कौन से दो मदर टिंक्चर्स है जो हमारे घर में होने चाहिए जिसका हम बेनिफिट ले सकते हैं। फर्स्ट इज एस्पीडोस्पर्मा। अगर आपको सांस लेने की दिक्कत आ रही हो, कफ के साथ साथ सांस लेने की दिक्कत आ रही हो, यू कैन गो विद एस्पीडोस्पर्मा। एंड सेकंड इज ब्लाटा ओरिएंटलिस। रात को लेटते टाइम अगर आपका सांस रुकता हो, आप ब्लाटा ओरिएंटलिस का सेवन कर सकते हो। बट हाँ, अगर आप होम्योपैथिक मेडिकेशन ले रहे हो तो विदाउट डॉक्टर को कंसल्ट करे बिना होम्योपैथिक मेडिकेशन सेल्फ मेडिकेट ना कीजिए।